यदि आपकी गर्लफ्रेंड नहीं बन रही है तो 1.25 महीने तक लगातार शनिवार के दिन काले कुत्ते को जलेबी खिलाएं। कुछ भी। आज कौन सा दिन है? शनिवार। तू 1 मिनट रुक, मैं अभी आया। A few moments later. अमित, ये ले जलेबी खा। शनिवार के दिन काले कुत्ते को जलेबी खिलाएं। क्या हुआ? खा। हट, मैं नहीं खाऊंगा। मुझे कुत्ता समझ के रखा है। खाना तो तुझे होगा। मैं नहीं खाऊंगा।